अस्सलामुअलैकुम, मैं अमजद दानिश। तुस हमारा यूट्यूब चैनल तकड़े पे BirminghamV-logs। असा अज मौजूद हाँ जनाब wren's nest नेशनल नेचुरल रिजर्व डडली। अज तुसा की इस तरह विजिट कराने अज असा इसकी एक्सप्लोर करसा और इसने भी तुसा की नेचुरल चीज़ा दसा। असल इस थोड़ी जी हिस्टरी है कि पहले ये एक बहुत बड़ी पहाड़ी होनी सी। इसकी कप्पी कप्पी पहाड़ी की तो इसने विचू पत्थर करने होने से, उन्होंने पत्थरों का बनाने होने से कै मकान, उन्होंने पत्थरों का बनाने से कब्र, उन्होंने वो पत्थर इस्तेमाल करने से इतना पड़ियाँ जिस तरीके दी पत्थर दियाँ निकलियां। इतना इतना बड़ा खूबसूरत सिस्टम है। और इसने की सारा जो ट्रैक है इस पर तक ही सकते हो और इसने तकसो कि किस तरह बहुत ही पुराने ज़माने में पत्थरों के उपर बड़े बड़े खूबसूरत नक्श लोगों बनाए हुए। और इसने इतना खूबसूरत सिस्टम है कि आज तक सो तो तुसा की मज़ा है फिर आज जो अल्लाह ताला तो बनाया हुआ हवा चलनी है पे भी खूबसूरत मौसम है और परिंदे जड़े वो बोलने पे और एक नाइस सुबह आ शाइनी सुबह आ एक वैदर है जरा उसने एक नेक्स्ट लेवल सिस्टम है। इस साइड पर भी चेक करो जी, इस साइड पर चेक करो, हमारे बहुत बड़ी फील्ड है और उसमें ग्रीनरी है। उसने नाल ही खब्बे पासे एक पहाड़ी स्टार्ट हुई जैसी और इस पहाड़ी पर सारा कुछ कवर करता है की दसना वन मिनट जी। यह पहाड़ी स्टार्ट हो गई है जी और ए तको इन्हें तुस की वार्निंग दी है कि जो इतना अच्छने हो अगर वीडियो बनाने वास्ते तो कार पार्क जो इतना गड्डी तुस पार्क करने हो वो 3 बजे बंद हो जासी, लिहाजा तुस 3 तो पहले इतों निकलना पे सी। इस साइड पर सारी फील्ड है और ए तको जी यह पहाड़ी सिलसिला शुरू होना पाया इतों। ये बहुत ही लम्बा ट्रैक है जी, कम अज़ कम 2 माइल का ट्रैक है। 2 मील असा टुरसा और तुस की दसा सारा सिस्टम। इसने अपर भी जाई सकने मैं ट्राई करसा कि इसने अपर भी जाओ। ये तको जी ये पहाड़ी है सारी। ये एक इसने अपर चढ़ना तो काफ़ी मुश्किल है, लेकिन मैं आज इसने पर ट्राई करना है इतों ऊपर जाने नहीं। इतों ऊपर चढ़ सा और तुस की दसा कि इतों ऊपर किस तरह चढ़ी ना, क्योंकि पत्थर पर इे जे पत्थर पर तो अस बड़े चढ़ने रहे हैं। यह औखा कम है, वो जमाना तो नहीं रहा हूँ तकी गिरो पत्थर कड़े तरीके नाल, लेकिन मैं इसने ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ। अपने साहब बिस्मिल्लाह कर। पानी निकलता पे बड़ा औखा जिहा सिस्टम है। तको जी तको मैं कुत्थे बैठे ये पहाड़ी उपर चढ़ी तो भी अस पहाड़ा पर चढ़ने रहा, लेकिन इस पहाड़ी में जरा पैर तुसाने बड़े जरा ना तिलकने। ठीक है चलो ऊपर भी चढ़ी जाओ या ऊपर चढ़ी जाना तो पूरा ही दसी तको जी ओए कितना नाइस सिस्टम है जी।
फुल है जी, बहुत ही खूबसूरत, जबरदस्त। उन्हें भले भले बूटा लाया, उन्हें क्या पता लता भाई Hala bunu açma burnunu. This will be funny. बूटा लेने की कोशिश कर रहा, लेकिन आओ Hadi çağırma. Where are you going? उन्हें para को नहीं सो। You okay? Yeah, I can see. अपना मजा भाई। You could do it. आहिस्ता आहिस्ता चला ना, Careful. ऐसा बुना हिस्सा। Oh, yo, well done, well done, well done, well done. Yes, sir, well done. Anyway दोस्तों, Fucking hell, बड़ा man. ही जबरदस्त सिस्टम सी। मैं तक्की ने अपर बैठ चढ़ना औखा है, ढलना भी बड़ा औखा है, लेकिन इसने अपरू पूरा इलाका दिसना पीछे जी। चेक करो जी पहाड़ी की, ये तो को ये पहाड़ी है ये, वो उसने अपर में गया हूँ, है तो को ए वो जगह जी जिसने चूप कटने रेन तो पत्थर करने रेन, ए तको। और जड़ियाँ पड़ियाँ नहीं, मैं तुसारा गल करना सा ना, वो ए पड़ियाँ ने ये था जुलने तुसा कि मैं कोलू दसना कि कितना ज़बरदस्त पत्थर है ये। कोलू सकी नज़र इसी तू सही नज़र नहीं चला, ये वो पत्थर है जी, तको। और इससे बिचू तुसा अंदाज़ा करो कि इस टाइप का पत्थर है ये तकी गिनो, इसने बिचू लहरां जी छड़ियां पीछे इन तको। एक पूरी पहाड़ी है तको, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। नाजरीन इसने हिस्ट्री लिखी है इतना ये तको, ये जनाब वो चीज़ां जड़ियां मैं सुखी पाना ना, यह चीज़ां इसने विचों निकलियां ये सुनो, ए तको ए चीज़ां। और ए तको जी इसने हिस्ट्री, ए तको 428 मिलियन ईयर्स ओल्ड। यह जड़ी चीज़ है ये कोई बहुत ही पुरानी ये जी ना तारीखी जगह है ये। चेक करो, काग बोलन लगे
सुबह सुबह ना सोहना जा नज़ारा दे इस पहाड़ी ने पिछू चढ़ना पिया ते क्या ही नज़ारा अपना हूँ जुलने दुए पासे तो यह जी पहाड़ी है तुस कि इस में दसना है यह पहाड़ी तुस कि इसने विजिट कराने इस पीछे क्या क्या चीज़ है ये पहाड़ है सारा ये पर अदर साइड तो तुस इधर उस की रोशनी ज़्यादा पैनी उसी तो नहीं दिसना होना अदर साइड जुलने ए वो पहाड़ी है जी जी मैं तुसें दसना सा पे तको कितनी खूबसूरत पहाड़ी है इसकी तो बंद किया ने वो पहाड़ी है जिसने चू पड़ियाँ लिखनियां पत्थर ए तको इसने बिचू जनाब तो उपर भी जाई सकने उत्थै तू थल्ला जाने ना राह इसने बिचे बिचे उसने उपर भी जाई सकने पहले इतना जनाब जड़ा ना ये सी समुंदर सी ठीक है ए तको इस तरीके इतना समुंदर होना सी पहले ठीक है हुण जनाब इतना जदों समुंदर तो पानी खत्म हो गया खुशकी आई गई है तो यह चीज़ा बरामद हुई सन जनाब और इन्होंने लोगों एक हिस्ट्री लिखी है अपनी अपनी एक यार इस चीज़ ने ना ताकी की है तो वो हिस्ट्री लिखी है इन्होंने तको जी एक मैं तक्या जनाब दरख्त असा 5 चनेटा का सुनिया इसने कोई 25 गट्ठे जनाब एक जगह जमे दरख्त तको जी यह नज़ारा इतना जी दरख्तों का विचे विचे राह बनाया ने इस साइड पर जो पिछे आना ये पूरी नक्की है तो असल सुखी दसी रहे अगर वो बाकायदा तौर पर को कितना खूबसूरत नज़ारा नाल नाल कुदरती म्यूजिक अल्लाह ताला की तरफों जड़े ना वो जनाब वो ये अपना एक नज़ारा और इसने उपर नेस्ट भी बने जी वो तको 2 नेस्ट बने जनाब इसने उपर जिसमें परिंदे रहने घोंसले बड़े इधर हर जगह गोरे तको वाक करने पे वो बुन जाने पे जनाब नाल अपना कुत्ता रखे ने बड़ा ही डेंजरस कुत्ता होए जर्मन शेफर्ड जिस कुत्ते की आना जिसकी अस आने भग्याड़ी कुत्ता ये वो कुत्ता है जी बड़ा ही खतरनाक कुत्ता ये पीछे राख है जी पूरी ये पहाड़ पीछे तके देखो पहाड़ व्यू चेक करो ये व्यू चेक करो जी कितना खूबसूरत व्यू है जी वाह जी वाह असा उतों अगर इसने अपर चढ़सा राह जाना इसने बिचे बिचे वो उपर पहाड़ी ने अपर जासा उसने फिर इस साइड पर जी वो पहाड़ी है ना उसने अपने अपने राह जाना उसने अपर पहाड़ी पर जाई ना दसो कि दसने फिर इस साइड ना जड़ा व्यू है हमारे पीछे वो दसने दसो कि बड़ा ही खूबसूरत व्यू सी वो अपर नहीं जाना इतनी वो अग्गा गए थे